भैया पर एक एक बढ़िया था, एक जाट था। देख ये कुत्ता ने भी बटाई मिला है घुसण का। मैं जानवर है और किस जाऊंगा। इनका उरे खाना उरे रहना तो बढ़िया ससुराल चल जा था। जाट ने बोला तू भी चाल, और बोले उठे जाके ना ससुराल में और मेरी बेइज्जती ना करवा दी। जाट ने बोले मैंने कौन बेइज्जती करवानी, पर मैं बोले उठे जाके ना इतनी झूठ बोलनी है, और जब भी मैनू कर दूँ ना तो तू रुक जाइए, नो समझ लिए कि तू झूठ बोला से। तो पहुँच गए ससुराल। बालक बोली फूफा आ गया। तो भाई बैठ गए, रोटी राटी खा ली, रोटी राटी खा के न और बैठ गए, बात करने लग गए। जाट बोलिया हमारे गांव में इतना बैठ गए सारे रोटी राटी खा पी के न, तो बात मारने लगे। जाट बोलिया हमारे गांव में एक बंदर है और उसकी पूंछ 30 मीटर लंबी है। वे बोले ना तो झूठ बोल रहा है, इतनी लंबी पूंछ तो ना हो सकती। फिर बढ़िया ने खखारा कर दिया। फिर ने बोले हाँ ना इतनी तो ना होया करे। फिर ने बोला कि 30 को नहीं 20 फुट लंबी है उस बंदर की पूंछ। उसका ने फिर देखा और वे फिर ने बोले इतनी लंबी पूंछ होया करे के। बढ़िया ने फिर खखारा कर दिया। ने बोला फिर ने बोला तीसरी बार ने बोला ना हाँ मेरे ख्याल से 10 फुट 15 फुट लंबी होगी। बढ़िया ने फिर खखारा कर दिया। जाट बोलिया इसका तो जाट बोलिया बढ़िया के ससुराल हैं कि थारा जमाई का तो हो रही है खांसी, और यो बंदर ने कति मुंजा करके छोड़ देगा।